कोलकाता में मंगलवार की सुबह रिएक्टर पैमाने पर 5.1 तीव्रता का भूकंप आया। भूकंप का केंद्र बंगाल की खाड़ी और 91 किलोमीटर गहराई में था। कोलकाता के पास भूकंप की पुष्टि नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी ने की है। सुबह सुबह आए भूकंप के झटकों से लोगों में क्षणिक दहशत फैल गई, लेकिन किसी प्रकार की क्षति या हताहत की तत्काल कोई रिपोर्ट सामने नहीं आई है। कई लोगों ने भूकंप के झटकों की खबर सोशल मीडिया पर साझा किया तो कुछ ने सुबह सुबह महसूस किए गए अचानक आए भूकंप के झटके के बारे में पोस्ट किया। न्यूज़ इंडिया 24 से काजल सिंह, ब्यूरो रिपोर्ट।